हेलो दोस्तों, अब हम आपके लिए लेके आए हैं कॉस्मिक बाइट का पेंडोरा मैकेनिकल कीबोर्ड। हम आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके इसके फीचर्स के बारे में बताते हैं। तो अब इसके साथ क्या क्या अवेलेबल है हम आपको ये बताते हैं। इसके साथ एक ये मैनुअल अवेलेबल है, ये ब्लू स्विच अवेलेबल है, यही मैकेनिकल स्विच है। अवेलेबल है स्विच पुलर एंड कैप पुलर। तो मैं अब आपको इसके साउंड के बारे में बताती हूँ। देखिए, ठीक है, ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। इस कीबोर्ड का एक बेनिफिट ये है कि अगर इसमें कोई एक की खराब हो जाती है ना, तो आप इजीली इससे चेंज कर सकते हैं। इससे आपका पूरा कीबोर्ड खराब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको गेमिंग करनी है या कोडिंग करनी है तो ये कीबोर्ड काफ़ी कंफर्टेबल है आपके लिए। ये जो कीबोर्ड है, इसकी जो ऑल की है वो ऑल की एंटी घोस्टिंग होती है। सबसे बेनिफिट जो बात है, इसके अंदर जो स्विचेस दिए हुए हैं ना, वो अटोमो के यूज़ हुए हुए हैं। अटोमो की जो स्विचेस होते हैं, उनकी जो कैपेसिटी है ना टाइपिंग की, वो 20 मिलियंस की दी हुई है इसके अंदर। तो फिर ऐसे अमेजिंग प्रोडक्ट्स के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं, और मेरे चैनल का नाम है टेक विद एसकेस।